घरे घरे ज्वर थंडा दीर्घ दिन धरी छाड़ुनी चिंता बढ़ुची संध्या हेले माड़ी आसुची थंडा आ शीत लहरी भितरे एबे घरे घरे डराइलानी थंडा ज्वर आ काश जहा घरे देखिबे केही ना केही थंडा किंबा ज्वरे आक्रांत होइछंती जहा फल हॉस्पिटल रे रोगी संख्या बढ़िछि एपरिकी थंडा ज्वर जोगु कैपिटल हॉस्पिटल को दिन को 150 रु 200 लोक आसुछंती देश में एचएमपीवी भूताणु नहीं भय बढ़िथिबा बेले थंडा काश और ज्वर हेबा लोकंक चिंता बढ़ाइछि सबुठु बड़ कथा हैला दीर्घ दिन धरी ज्वर काश छाड़ू नाही जटिल लक्षण नाही थंडा बढ़िबारु ज्वर थंडा काश बढ़ुछि अत्यधिक थंडा हेले निमोनिया संभावना बढ़ी थाए तेबे थंडा काश और ज्वर जोगु व्यस्त विव्रत न होई किछि प्रतिषेधमूलक पदक्षेप नेबाकू परामर्श दैछन्ति डाक्टर थंडारु यथा संभव दूरे रुहंतु थंडा पानी पियंतु नाही शीत वस्त्र पिंधि पदाकू बाहरंतु मास्क पिंधंतु कोल्ड को टिके अवॉइड करिवे ठंडा पानी फानी पीबेनी तापरे स्वेटर मफलर यूज करिवे एवं मास्क पिंधिले स्प्रेड टिके कमी जीवो एटा गोटे भाइराल डिजीज प्राय साधारणतः तेणु एटा मास्क पिंधिले किसी रेस्ट्रिक्शन करियो भारत रे बढ़ुछि एचएमपीवी संख्या खूब शीघ्र मार्गदर्शिका आनिबो ओडिशा चीन रे एचएमपीवी घातक साजिथिबा बेले भारत रे भी मामला बढ़िबारे लागिछि वर्तमान सुधा 14 मामला चिन्हट होई सारलेनी गुजरात कर्नाटक और महाराष्ट्र भली राज्य मार्गदर्शिका भी जारी कर सारे ओडिशा सरकार भी खूब शीघ्र गाइडलाइन आनिबे बोली कहि सारिछन्ति तेबे एहा एक सामान्य ज्वर और एथिरे भयभीत हेबार कोनोसी कारण नाही बोली डॉक्टर कहिछन्ति भाइरस एटा नेचुरल डिजीज प्रोसेस तेणु आम बेसी किसी भयभीत हबानी आम कोविड-19 तो लड़े कर साचे केवल आम सतर्क रहिबा सचेतन रहिबा समान रेस्पिरेटरी टाइप रो भाइरस बेसी किछि क्षतिकारक हबो नाही बोली आम आशा करूचे शिशुंक ठारे एचएमपीवी लक्षण अधिक रही थाए तेबे वर्तमान सुधा एचएमपीवी पई कोनोसी औषध किंबा टीका बाहरी नाही तेणु सतर्कता ही एथुरु रक्षा पाइबार उपाय बोली कहिसंती स्वास्थ्य विशेषज्ञ भुवनेश्वर कैमरा पर्सन मनोज सह मौसुमी महांती रिपोर्ट कनक न्यूज।